दोस्तों, क्या आपके इंस्टाग्राम ऐप में ऑडियो कॉल पे साउंड नहीं आ रहा है, साउंड का प्रॉब्लम दिखा रहा है। जैसे कि दोस्तों आपने किसी पे कॉल किया है या फिर आप पे किसी का कॉल आया है और आपको साउंड सुनाई नहीं दे रहा है, तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे ठीक करेंगे मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो बस आप वीडियो को स्टेप बाय स्टेप देखते रहिए। आपको पहले इंस्टाग्राम ऐप को ओपन कर लेना है एंड ओपन करने के बाद यहाँ पे प्रोफाइल का ऑप्शन दिखेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको 3 लाइन का ऑप्शन दिखेगा, इस पर आपको क्लिक करना है एंड सेटिंग्स एंड प्राइवेसी के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे दिखेगा नोटिफिकेशन का ऑप्शन, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको पॉज ऑल का ऑप्शन दिखेगा, इसे आपको इसी तरीके से डिसेबल करके रखना है। अगर इसे इनेबल रहेगा इस तरीके से तो आप इसे डिसेबल कर लेंगे, लेकिन ये प्रॉब्लम नहीं होगा, आपका ये डिसेबल ही होगा। तो हो सकता है कोई और भी प्रॉब्लम हो सकता है। तो चलिए आपको स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ। आपको यहाँ पे मैसेजेस के ऑप्शन में आ जाना है एंड यहाँ पे आने के बाद इस सबको ऑन कर देना है। इन सभी चीज़ों को ऑन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद कॉल के ऑप्शन में आपको आ जाना है। कॉल के ऑप्शन में आने के बाद दोस्तों अगर ये ऑफ होगा तो आप इसे ऑन कर देंगे। मैं यहाँ पे पहले टर्न ऑफ करके दिखाता हूँ, आप इसे यहाँ पे एवरीवन पे क्लिक करके ऑन कर लेंगे। ये करने के बाद दोस्तों एडिशनल ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों एडिशनल ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद इसे इनेबल कर देना है। अगर आपका नोटिफिकेशन डिसेबल होगा तो यहाँ से आप इसे इनेबल कर देंगे। इनेबल करने के बाद दोस्तों ये सब आपको इनेबल करके रखना है। ध्यान से ये वाला जो है और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वीडियो चैट, इसे इनेबल करके रखना है। इतना करने के बाद दोस्तों यहाँ से जो है सारा प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। अब आपको फ़ोन के सेटिंग में आ जाना है। फ़ोन के सेटिंग पे क्लिक करना है एंड उसके बाद दोस्तों आपको नीचे आना है एंड यहाँ पे आपको दिख जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको दिखेगा डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन, इसे इनेबल, अगर ये इनेबल होगा तो आप इसे डिसेबल कर लेंगे। इस तरीके से ये डिसेबल होना चाहिए। उसके बाद अब यहाँ से ये चीज़ें चेक करने के बाद आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद दोस्तों आपको इंस्टाग्राम पे थोड़ा देर के लिए क्लिक करके रखना है एंड यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको दिख जाएगा आई बटन का ऑप्शन, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आना है आपको परमिशन के ऑप्शन में। इस परमिशन के ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड उसके बाद दोस्तों आपको देखना है माइक्रोफोन ये अलाउ होना चाहिए और कैमरा को भी अलाउ कर देना है। आप देख सकते हैं मैंने अलाउ करके रखा हुआ है माइक्रोफोन और कैमरा को, तो ये दोनों को अलाउ कर देंगे इसी तरीके से जैसे मैं यहाँ पे इसे अलाउ कर रहा हूँ। इस पर क्लिक करना है एंड अलाउ के ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ से बैक आते हैं तो आप देख सकते हैं कैलेंडर अलाउ हुआ है, उसी तरीके से आप कैमरा एंड माइक्रोफोन को अलाउ कर देंगे। उसके बाद दोस्तों आप एक बार फोर्स स्टॉप कर देंगे और उसके बाद आप स्टोरेज यूसेज में जाकर और क्लियर कैच कर देंगे तो आपका प्रॉब्लम 110% आपका प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगा। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए।